ये सुल्तानपुर के आलम भाई एक्सल साकर पावर स्टेयरिंग रिपेयर करने के लिए काफी मशहूर है। तो इनका शॉप जो है अयोध्या बाईपास पर है। और अभी जो आप शॉकर देख रहे हैं इस वीडियो में, ये है हुंडई वर्ना का, जिसको ये चेंज करके नया लगाएंगे। जो बीच का शॉकर है, स्प्रिंग के अलावा जो इसमें पार्ट्स दिख रहे हैं, उसको ये चेंज करेंगे इस वीडियो। और आलम भाई के यहाँ सबसे बड़ी खास बात ये है, शॉकर पावर स्टेयरिंग एक्सल रिपेयर कराने पर 6 महीने की गारंटी भी है। Yeah.